अस्सलामुअलैकुम सर, कैसे हैं आप लोग। मैं अभी जा रहा हूँ मरी की तरफ और इस टाइम यहाँ पे जो है वो बहुत ही स्पीड के साथ बारिश लगी हुई है। ये आपके सामने है रोड, आप देख सकते हैं इसे। प्लान था मेरा बारिश से तकरीबन आधा घंटा पहले मेरा प्लान था कि मैं चला जाऊँ, लेकिन फ़ौरन से बारिश लग गई है। मेरा प्लान यही था कि बारिश जाके मरी इंजॉय करेंगे उसको, लेकिन बारिश यहीं लग चुकी है। अब मैंने बाइक पे जाना है और किस तरीके से मैं जाऊँगा गॉड नोज़ एंड आई नो। तो चलें फिर सफ़र अपना स्टार्ट करते हैं, कमर बांधते हैं। जाना तो है ही बेशक जितनी बारिश लगी हो, और वैसे भी जो वेदर है अभी थोड़ा सा वार्म सा वेदर है और इस पर अगर बारिश लगेगी तो ज़्यादा मज़ा आएगा। तो हम लोग इस तरफ जा रहे हैं। तो तितली भी उड़ रही है यहाँ पे, कहाँ है, चली गई। तो ठीक है, मिलते हैं फिर आपको रास्ते में, पूरा व्यू आपको दिखाते हैं रोड का जहाँ से मैं गुजर के जाऊँगा। तो चले स्टार्ट करते हैं, बाइक स्टार्ट करता हूँ, निकलते हैं फिर। हे गेट से हम लोग एग्ज़िट करने वाले हैं। ये हो रहे हैं जी गेट से हम लोग एग्ज़िट, और आगे मौला जाने।
जी अब वेदर आहिस्ता आहिस्ता चेंज होना शुरू हो गया। बादलों की आवाज़ सुने आप। हो सकता है आपको आ रही हो, ना भी आए तो ऐसी होती है, मैं आपको बता देता हूँ। और ये मारोड, और हम इसको करने जा रहे हैं अलविदा। ये क्या है भाई? ये CMH मार रोड, सनी बैंक रोड। अच्छा जी, मरी सैंडपैक्स। अब ये आ गया जी आपके पास मरी का मार रोड। क्राउड आपके सामने है, लोग आना जाना स्टार्ट हो चुके हैं। आप लोग भी आ जा सकते हैं इजीली, कोई रोक टोक नहीं है। कहीं पे मना नहीं है किसी को कि आप आएँ ना आएँ, ये ऐसा कुछ भी नहीं है, कहीं रुकावट नहीं है, कोई रिगार्ड चेकिंग चेक पोस्ट वगैरह कुछ भी नहीं है। अब आएँ, घूमें फिरें, ऐश करें और इन्जॉय करें वेदर को। थोड़ी सी ब्राइटनेस कम कर देता हूँ, थोड़ी सी ज़्यादा कर देता हूँ, थोड़ी सी कम ज़्यादा कर देता हूँ मैं। और अब फिर हम लोग निकल रहे हैं क्योंकि बारिश लगने वाली है। और अगर बाइक के ऊपर बारिश लगी तो आपको पता है फिर मेरा क्या होगा। तो हमें दें इजाज़त, अपना बहुत सा ख्याल रखें। और बाकी मामला तो आपको पता ही है आपने क्या करना है इसके साथ, इस वीडियो के साथ। बहुत शुक्रिया, अपना बहुत सा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। मरी में जैसे मैंने आपसे कहा था कि बारिश होने लगी है, बारिश होने नहीं लगी बल्कि बारिश हो चुकी है। और बारिश सिर्फ बारिश ही नहीं हुई, बारिश के साथ साथ ओले भी लग चुके हैं। और ये हैं ओले, नीचे नज़र आ रहे हैं आपको, ये ओले हैं, ये हैं ओले, ये जो पड़ रहे हैं अभी गिर रहे हैं, गाड़ी आ रही होगी, ये गिर रहे हैं। ओले शुरू हो गए हैं, बारिश शुरू हो चुकी है, बारिश लग चुकी है मरी में। हम लोग गीले हो चुके हैं, हम लोग दरख्त के नीचे खड़े हो चुके हैं। जुनेद भाई भी यहाँ कहाँ पे है कि यहीं पे हैं कि जुनेद भाई भी ये सामने खड़े हैं और हम लोग भी यहीं पे हैं। ये जगह थोड़ी सी जो है ये खुश्क है, बाकी सारी जगह जितनी भी है वो आप देखेंगे आपको गीली नज़र आएगी। तो मरी में बारिश स्टार्ट हो चुकी है, मौसम ठंडा हो चुका है। फॉर काइंड इन्फॉर्मेशन, क्राउड्स आर कंस्पायरेसिंग टू मेक अ हैवी रेन। तो ये है, ये जंगल है भाई, पीछे बारिश लगी है, नज़र आती है, नज़र आ रही है। चलें जी, ये भी अच्छा है, वीडियो बनाई सर जी। मरी में ओले, शदीद ओले पड़ चुके हैं और शदीद बारिश हो रही है। ये आप सर अभी आपके सामने है सारा मरी का माहौल। मरी में इंतहाई शदीद जो है ना बारिश स्टार्ट हुई है, उसके बाद ओले भी स्टार्ट हो चुके हैं। तो ओले भी लगे हुए हैं और साथ में जो है बारिश लगी हुई है। और आगे कैमरा बहुत ज़्यादा धुंधला हो चुका है क्योंकि इसके आगे पानी है। तो अगर आपको कुछ नज़र आ रहा है तो आप देख सकते हैं कि इस टाइम बारिश कितनी ज़्यादा है और ओले भी कितने पड़े हुए हैं। तो काफ़ी हालात ख़राब हो चुके हैं, बाइक भी सारा गीला हो चुका है, हम लोग भी